जय जिनेन्द्र। रक्षाबंधन पर एक छोटी सी कविता आप सभी के लिए। फूल सा कोमल रिश्ता है, कच्चे धागे से बंधता है। सच्चा प्यार ये बढ़ता है, रक्षा भाई बहन की करता है। विशाल हृदय भाई रखता है, बहन पर खुशियां लुटाता है। घर की नींव पिता होता है, छवि भाई उनकी दिखता है। बहन जाती आंगन पराई है, राखी पर इंतजार करता भाई है। पावन दिन में खुशियां समाई हैं, हर बहन ढूंढती भाई की कलाई है। भाभी अपना फर्ज निभाती है, ननंद की सखी बन जाती है। भाई को बहन चांद कहती है, चांदनी भाभी से ही होती है। शगुन की थाली बहन सजाती है, भाभी स्नेह से झोली भर देती है। यादें बचपन की याद आ जाती हैं, तू मैं किस्से कहानियां बन जाती हैं। भाई बहन की ये पावन जोड़ी है, विश्वास और प्रीत से जुड़ी है। घेवर की अपनी एक कड़ी है, मिठास उसकी भी इसमें जुड़ी है। प्रभु की कृपा सब पर बरसती रहे, भाई बहन की जोड़ी महकती रहे। लालिमा तिलक की बनी रहे, रिश्तों में नारियल सी शक्ति रहे। हैप्पी रक्षाबंधन।